क्या आप भी हैं इस मौसम में जुकाम और खांसी से परेशान? तो आइए बताता हूँ आपको घर की रेमेडी। आपको कुछ नहीं करना है, आपको केवल अदरक लेना है और उस अदरक को कूट कर आपको पानी के अंदर उबालना है। और जब वो पानी उबल जाए, उबलने के बाद उस अदरक को छान लीजिएगा, पानी को, अदरक के पानी को। और छानने के पश्चात उसमें आधी चम्मच मात्रा में जो पुराना शहद है, जो लगभग 5 से 6 महीने पुराना शहद है, उसको उसमें ऐड ऑन कर दीजिएगा और उसका सेवन करिएगा। तो आपकी जो खांसी है या जो लगने वाली आपको सर्दी है, वो आपकी दूर हो जाएगी और आपको रिलीफ मिलेगा।